आज हम जिस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देंगे सूखी खांसी के बारे में। सूखी खांसी का हमने जो नुस्खा तैयार किया है बहुत ही बढ़िया नुस्खा है। आज ये सूखी खांसी जब भी किसी को हो जाती है तो परेशान कर देती है। सूखी खांसी के लक्षण इतने बेकार होते हैं कि जब खांसी आती है तो गले में दर्द, पेट में भी दर्द उठने लगता है। उसकी वजह से नींद नहीं आती है, खाना नहीं खाया जाता। सूखी खांसी को ख़त्म करने का एक घरेलू नुस्खा बनाया है जो हमने रबड़ी और काली मिर्च का नुस्खा है। बस घर बैठे ही तैयार किया जा सकता है, कोई मेहनत नहीं है। बस मार्केट से जाकर आपको 100 ग्राम रबड़ी लेनी है और काली मिर्च को लेना है। बस छोटे बच्चों को है तो उसे 2 से 3 काली मिर्च देनी है, बड़ों के लिए 5 से 7 काली मिर्चें। इन्हें बारीकी से पीसना है। पीसने के बाद इनके लिए बस आपके लिए बारीकी से पीसने के बाद आपको इसमें अच्छी तरीक़ा से मिला लेना है। मिलाने के बाद इसके लिए बस आपको शाम के समय सोते समय इसको लेना है। शाम को सोते समय इसको लेना है और लेने के बाद इसको कोई भी पानी नहीं पीना है। कोई भी पानी नहीं पीना है। पानी की कोई भी बूंद हमारे गले में नहीं जानी चाहिए। बस कुल्ला करके इसको सो जाना है। कम से कम 3 से 4 घंटे तक कोई पानी नहीं पीना है। इस दवा को खाने के बाद 5 मिनट के बाद तुरंत आराम मिलेगा और जिसे सूखी खांसी थी वो इंसान आराम की नींद ले सकेगा। ये इतना बेहतरीन नुस्खा है कि आप एक बार इसका प्रयोग कीजिए और इसका रिजल्ट खुद देखिए। हम इसका प्रयोग कर लेते हैं तभी कोई भी वीडियो को हम बताते हैं। जब कोई वीडियो को हम आपके तक पहुंचाते हैं तो हम पहले उसका खुद प्रैक्टिकल करते हैं, उसके बाद ही बताते हैं। इतना ज़बरदस्त इसका रिजल्ट है कि आप स्वयं खुद कहेंगे कि हाँ, चीज़ और दवा की दवा है ये। बस इसे जो बच्चे खाते नहीं हैं वो इसको आराम से खा लेते हैं क्योंकि रबड़ी होती है। रबड़ी को हर कोई खाना स्वाद से चाहता है, चाहे बूढ़ा हो, जवान हो, बच्चा हो, कोई भी हो। इससे तो हर कोई खाना चाहता है। इसलिए हमारी वीडियो जो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन जो हम आप तक जो वीडियो बनाए वो आप तक पहुँच